सबसे पहले हम इसमें 1.5 कप पानी डालेंगे और अब इसमें हम शुगर डाल देंगे। 1 टेबलस्पून शुगर लिए हमने। इसको हमने ऐसे ही चलाते जाना है, ये अपने आप ठीक होने लगेगा। बस इसमें लम्स नहीं पड़नी चाहिए। दूध को उबाल आ चुका है, इसको हमने सिम कर दिया है बिल्कुल स्लो फ्लेम पर और इसको हम ऐसे चलाते रहेंगे और इसकी जो भी मलाई ऐसे आएगी साइड से वो हम इसके बीच में डालते जाएंगे। थोड़े से काजू, बादाम, पिस्ता हमने क्रश किया वो इसमें डाल देंगे। ये देखिए, ये प्रोसेस हमें बड़े अच्छे से करना पड़ेगा। ये जो सेमियां बना रहे हैं वो रेडी हो चुका है और गैस को हम अब बंद कर देंगे। गैस बंद कर देंगे। सेमी बनाने का कंटेनर है और इसको हम अच्छे से ऑयल लगा लेंगे। इस पर भी लगा देंगे। और जो हमने ये वाला बैटर रेडी किया हुआ है इसमें डालेंगे। बेसिकली ये हमारा 1.5 कप दूध रह चुका है, हमने 2 कप डाला था, थोड़ा सा थिक भी हो चुका है। और ये अब मैं इसमें डालूंगी कंडेंस मिल्क 2 चम्मच, जो मैंने घर पर ही बनाया था। आप चाहे तो चीनी भी डाल सकते हैं। बस इसको अच्छे से हिलाएंगे।
और अब इसमें हम गार्निश करेंगे इसके साथ पिस्ता, बादाम और 2 चेरीज।